अस्सलाम वालेकुम जी। हाउस कंस्ट्रक्शन स्टेप बाय स्टेप प्लेलिस्ट में अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है वो प्लम्बिंग का काम हमने स्टार्ट कर दिया है इस हमारे प्रोजेक्ट में। नीचे से जितना भी ग्राउंड फ्लोर है उसमें सबसे भी शटरिंग ऊपर शिफ्ट कर दी है हमने फर्स्ट फ्लोर में। फर्स्ट फ्लोर की स्लैब पोर होने के बाद हमने नीचे प्लम्बिंग का काम शुरू कर दिया। ये सेप्टिक टैंक है, ये रिक्वायरमेंट है हमारी सोसाइटी की रिक्वायरमेंट ना भी हो और अगर मेन सीवरेज लाइन्स अवेलेबल हों तो आपको ये लाजमी बुला लेना चाहिए। इससे ये चेंज डाया का पाइप है, ये डायरेक्ट ये जैसे हमने इसको डाला है तो ये बैक गैलरी में हम देखें। ये आपके जितने भी अंदर रूम्स हैं, किचन है, आपका लाउंज है, ये सब को क्रॉस करते हुए ये बैक गैलरी से सेप्टिक टैंक तक ये चेंज का पाइप जो है वो आपका कनेक्ट हो गया। हम कोशिश करते हैं कि जो ये सीधी लाइन में कनेक्ट हो, इसमें कोई बैंड वगैरह ना आए ताकि जो आपका वेस्ट है, सीवेज वगैरह है, वो उसको कहीं भी स्टक होने का मौका ना मिले और बाद में हम ख़राब ना हो इस वजह से। एक मैनहोल हमारा उस जगह पे बना हुआ है जिसके सामने वाले बाथरूम के पाइप इसमें कनेक्ट हो रहे हैं और ऊपर से भी जो बाथरूम के पाइप्स आएंगे वो इसमें कनेक्ट हो जाएंगे। ये हमारा एक ड्रेन का पाइप है और एक ड्रेन का पाइप वो उधर भी खड़ा हुआ है। अभी दूसरा ये इधर एक मैनहोल बनेगा, इससे ये जो इधर बाथरूम है बिल्कुल हमारा साथ एक ये वाला कनेक्ट हो जाएगा और ऊपर से एक बाथरूम आएगा वो भी इसके अंदर कनेक्ट हो जाएगा। ये हमारा मेन मैनहोल बन गया जो सेप्टिक टैंक से कनेक्टेड है। ये आपस में भी कनेक्टेड इंटरकनेक्टेड है, ये आपस में भी जिस 6 इंच डाया के पाइप से इंटरकनेक्टेड है। तो क्योंकि जब 2 और 2 चार बाथरूम्स का इकट्ठा पानी हो या इकट्ठे भी यूज़ हो रहे हो तो तब भी इसमें ब्लॉकेज का हमें कोई टेंशन नहीं है। ये 1.5 फुट का 18 इंचेस होते हैं, उतने का मैनहोल है ये। और ये हमारे बाथरूम के अंदर भी जो सेटिंग है वो भी हम आपको दिखा देते हैं। वो शावर ड्रेन है, ये इंग्लिश सीट का पॉइंट है, ये बिल्कुल 4 इंच दीवार से हटा के लगाया जाता है ताकि जो आपकी सीट है वो बिल्कुल दीवार के साथ ऊपर आए और आपकी जो जगह है वो वेस्ट बिल्कुल ना हो। ये PPR के लिए हमने दीवार में जरियाँ वगैरह लगाई हुई हैं, यहाँ से बाद में इसके साथ इंटरकनेक्ट हो जाएगा। सिंक का जो पॉइंट होगा सिंक के वेस्ट का वो इससे इंटरकनेक्ट हो जाएगा। एक बाथरूम हमारा इधर है और एक बाथरूम हमारा दूसरे कमरे में, दूसरे रूम में भी जो बाथरूम है उसकी सेटिंग मैं आपको दिखा देता हूँ। दूसरा रूम जो है वो सोसाइटी अलाउ करती है आपको एक बाथरूम बाहर निकालने के लिए, तो दूसरा जो बाथरूम है वो बड़ा है। इसमें ये सामने हमारा वैनिटी का एरिया हो जाएगा। ये आपको बाथरूम बड़ा आता तो आप इसमें वैनिटी की ऑप्शन होती है इजीली एडजस्ट होने की। ये वैनिटी के नीचे पॉइंट हो गया, ये आपका सीट का हो गया, इंग्लिश सीट का, और वो शावर ड्रेन हो गया। ये इंग्लिश सीट आप देख सकते हैं 4 इंच हट के लगी हुई है दीवार से, और वो शावर ड्रेन है। शावर एरिया यहाँ से कॉलम से गिलास लगा के आप सेपरेट भी कर सकते हैं, और अगर आप सेपरेट ना भी करना चाहें तो वो शावर एरिया अलहदा ही है। आपको जब भी शावर एरिया बनाना तो आपने यही कोशिश करनी है कि शावर एरिया आपका अलहदा हो ताकि उनकी जो फ्लोरिंग है उसके अंदर एक टाइल का आप टक दे दें, शावर का पानी जो बाहर ना आए। प्लम्बिंग के दौरान जो आपने चीज़ नोट करनी होती है, जो कॉमन मिस्टेक होती है अक्सर लोग जो करते हैं वो मुस्लिम शावर का पॉइंट जो है वो किसी भी सीट के राइट हैंड साइड पे नहीं देते। तो आपने भी ये चीज़ का ख्याल करना है कि आपका जो मुस्लिम शावर का पॉइंट है वो लेफ़्ट हैंड साइड पे ना हो, राइट हैंड साइड पे हो। थैंक यू।